ये तो व्यवहार मेडटेक इंटरनेशनल कंपनी अपने सार्फिन की जरूरियात को मद्देनजर रखते हुए आज मुतारफ करवा रही है न्यू हैंड हेल्ड फेटल डॉपलर डिवाइस विद बेस्ट प्राइस में और चाइना की बेस्ट क्वालिटी में। ये मेडटेक इंटरनेशनल ने अपने सार्फिन के लिए चाइना से इम्पोर्ट किया है। इन फेटल डॉपलर का मकसद माँ के पेट में बेबी की हार्ट बीट सुनना और उसे मेजर करना है। हैंड हेल्ड LCD स्क्रीन डिवाइस के साथ इसके कार्डियक प्रॉप भी है जो कि बेबी हार्ट बीट को मेजर करती है। ये आप अपने हॉस्पिटल, मेडिकल सेंटर, मैटरनिटी होम्स और घरों में बआसानी यूज़ कर सकते हैं। ये मेडटेक के पास बल्क स्टॉक में मौजूद है। इसके अलावा मेडटेक इंटरनेशनल कंपनी पिछले 12 साल से अपने सार्फिन को खिदमात फराम कर रही है। क्रिटिकल केयर इक्विपमेंट में, रेडियोलॉजी इक्विपमेंट में, लेबॉर्ट्री इक्विपमेंट में, सर्जिकल और लेप्रोस्कोपिक इंस्ट्रूमेंट में, हॉस्पिटल फर्नीचर और सेफ्टी प्रोडक्ट्स में। मेडटेक इंटरनेशनल 12 ईयर ऑफ प्रोफेशनल एक्सीलेंस। फॉर फर्दर डिटेल प्लीज कॉन्टैक्ट आवर नंबर। थैंक यू।